हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर संजय साक्या आप सभी लोगों का आपके अपने यूट्यूब चैनल पे स्वागत करते हैं। जी हाँ दोस्तों, आज बात करते हैं हम लोग सर्दी जुकाम खांसी बुखार की। जी हाँ दोस्तों, इससे आप सभी लोग परेशान रहते हैं। इसमें सर में दर्द होता है, बदन में दर्द होता है और खांसी भी हल्का फुल्की आती रहती है, नाक से पानी गिरना। अगर ऐसी समस्याएं आप लोगों को आती हैं तो आप लोगों को होम्योपैथ मेडिसिन लेनी चाहिए। मैं कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन के आप लोगों को नाम बता देता हूँ। अगर आप लोगों को सर दर्द की समस्या है तो सैगुनेरिया कैन, और अगर बुखार है तो बेलेडोना, और अगर बदन में दर्द है तो